में क्या भुना जा रहा है, ये क्या है आप लोग कमेंट में बताना जरूर। ये देखो कैसे भुना जा रहा है गैस पे। और ये क्या चीज़ है, ये देखो चना भी है। ये देखो भून कौन रहा है, ये देखो। हेलो गाइस, राधे राधे। आप लोग कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे हो। आप देखो हमारे घर में क्या भुना जा रहा है, आपको पता नहीं होगा लेकिन मैं आपको बताती हूँ कैसे भुना जाता है। ये देखिए, ये देखिए क्या है, मक्का। आपको पता है ना, गांव में तो इसको जोन्हरी बोलते हैं। ये देखो, ये देखो, इसको तो गांव में जोन्हरी बोलते हैं और शहर में इसको मक्का बोलते हैं। और ये भूनने वाली देखो, ये हमारी बिटिया रानी भून रही हैं। कितना बढ़िया से गैस पे देखो भुना जा रहा है। देखो कितना बढ़िया से लवा हो रहा है। देखो इधर चना भून के रखी है। ये देखो, ये देखो कितना मस्त है, फर्स्ट क्लास है। किसके यहाँ भुना जाता है मुझे कमेंट में जरूर बताना। और इधर देखो नीचे फैल, इधर फूट फूट के गिर रहा है। हम सब आके फटाफट फटाफट उठा के खा लीजिए। ये देखिए, नमक में भुना जा रहा, बहुत मस्त लग रहा, बहुत अच्छा लग रहा। कौन कौन कोई जिसको जिसको खाना है जरूर आइए। ये देखो, जिसको खाना है जरूर आइए और इसको खा करके जाइए। इधर देखो रख रही, इधर देखो इधर रख रही है भून के। इतना सारा नमक डाली है, देखो इतना सारा नमक डाली हुई है। और ये चने, चने देखो कितना अच्छा से है। जिसको खाना है जरूर आइएगा और कमेंट में बताइएगा। एड्रेस चाहिएगा मेरे घर के, एड्रेस भी कमेंट में बताओगे ना तभी मिलेगा। और आना जरूर खाने के लिए, ठीक है। जल्दी जल्दी भुने जा रही है। इधर देखो, देखो इधर देखो, थाली से ऐसे ढक कर के भूज रही है ताकि ना नीचे ना गिर जाए। फटाफट नहीं, फटाफट फूट रहा है तो गिर रहा है। ये देखो, ये भी आ गई इधर। ये भी देखो चाय लेके आई है, मक्के लेके आई है। दिखा मक्के अपना। इसको और क्या बोलते हैं, दिल्ली में क्या बोलते हैं? मक्का नहीं, कुछ और बोलते हैं। बाजरा नो, पता नहीं क्या क्या बोलते रहे हैं। मतलब हर जगह इसके अलग अलग चीज, अलग अलग नामों से इसे बोलते रहते हैं। तो किससे भुनी है बता जरा, इसको किस चीज से भुनी है? नमक। देखो